हेलो दोस्तों, आप अपनी बाइक में जब भी टाइमिंग चेंज डलवाते हो तब वो 2-3 महीने के बाद में फिर से बोलने लग जाती है। तो उसका कारण होता है टाइमिंग पंप होता है दोस्तों। ये पंप ज़्यादातर क्या होता है कि हम टाइमिंग डाल देते हैं, इस पंप को चेक नहीं करते हैं, इसके बगैर इसको चेक किए बिना इसको हम वापस लगा देते हैं। तब ये टाइमिंग चेंज फिर से आवाज़ करने लग जाती है। तो जब भी आप टाइमिंग चेंज डालते हो तब इसको ज़रूर से चेक कर लेना चाहिए दोस्तों। ये जब ख़राब होता है तब टाइमिंग चेन आप चाहे 5 बार डालो या 10 बार डालो, फिर से आवाज़ आने लग जाएगी दोस्तों। तो ये आपका सॉलिड होना चाहिए। तब ये टाइमिंग चेन डालते हो आप तो इसको चेक करके फिर ही डालें इसमें। ये ऑयल पंप है, ये काम करता है यहाँ से दोस्तों दबाव लगाने का। इसमें ये जितना ज़्यादा दबाव होगा उतनी टाइमिंग सॉलिड होगी इसकी। और ये अगर लूज़ होगा या ख़राब होगा तो इसे दबाव नहीं बना पाएगा, जिसके कारण क्या टाइमिंग की आवाज़ आती रहेगी दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है, तो आप टाइमिंग चेन डालते हो तो ये चीज़ है, उसको ज़रूर से चेक करो दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।